क्या आपने कभी ट्रैक्टर के टायर को ऐसे पागलों की तरह टकराते हुए देखा है? नहीं, ये टायर खराब नहीं है, बल्कि ये किसानों का काम आसान करने वाली एक कमाल की तकनीक है। इसे कहते हैं पावर एडजस्ट व्हील। असल में अलग अलग फसलों के बीच बिना पौधों को कुचले ट्रैक्टर चलाने के लिए टायरों के बीच की चौड़ाई को बार बार बदलना पड़ता है। अब इतने भारी टायर को खुद उठाना तो नामुमकिन नहीं, इसलिए किसान बस इसके क्लैंप ढीले कर देते हैं और ट्रैक्टर का इंजन चालू कर देते हैं। जैसे ही इंजन सेंटर को घुमाता है, टायर खुद ब खुद रेल्स पर फिसलकर अंदर या बाहर सेट हो जाता है ना गजब का जुगाड़। मेहनत कम और काम एकदम परफेक्ट। ऐसी ही और देसी इंजीनियरिंग के लिए सब्सक्राइब बटन अभी दबाओ।